दादी तरबूज को काटती है और उसमें से सारे गुदा को निकालकर तरबूज के खोल में रस्सी बांधकर अपने लिए पस बना लेती है। तभी वहां दादी की दोस्त आती है और दादी को अपना पस दिखाकर बोलती है, देखो पस ऐसा होता है, ये तो एक तरबूज का टुकड़ा है। और वह ये कहकर वहां से चला जाती है, जिससे दादी उदास हो जाती है। तभी वहां दादाजी आ जाते हैं और दादी से बोलते हैं, चिंता मत करो, मैं अभी आता हूँ। फिर दादाजी घर जाते हैं और एक लकड़ी का टुकड़ा लेते हैं और उस पर ड्राइंग कर उसे कटर से काटकर दादी के लिए पस बनाने लगते हैं। आज दादाजी दादी के लिए सबसे अलग पस बना रहे हैं ताकि कोई भी दादी का मजाक नहीं बना सके। लेकिन जब तक पस बन रही है, वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पस कैसी है कमेंट में बताए। और फाइनली दादाजी पस बना लेते हैं जिसे वह दादी को दे देते हैं। पस पाकर दादी बहुत खुश हो जाती है।